अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हेलो दोस्तों, इट्स मी मोहम्मद हुसैन एंड ही इज माय ब्रदर मोहम्मद इरफान। हम लोग आए हुए हैं इसरो, और आपको पता है कि इसरो में पैकेज का सारा सर्विस हुआ था, आप लोग जानते हैं। और नॉइस का प्रॉब्लम था, वो भी मैंने वीडियो में दिखाया था। तो आज हम लोग आए नॉइस का प्रॉब्लम आइडेंटिफाई करके उसको ठीक करने के लिए। अगर ठीक होता है तो करेंगे, अगर नहीं ठीक होता है तो क्या इशू है उसको देखेंगे। तो आधा से ज़्यादा तो खोल के रखे हैं, सब कुछ देख लिए हैं। चलिए आपको दिखाते हैं और जुड़े रहिए वीडियो के एंड तक। अगर कुछ मैं सीखा यहाँ पे तो आपको भी सिखाऊंगा इंशाल्लाह, और बताऊंगा, ज़रूर बताऊंगा। और अगर कोई मिस्टेक रहे तो मुझको इनकरेज कीजिएगा। जो आप लोग अगर कोई काम जानते हैं तो पैकेज जैसी देख ली, दिखाया तो है ऑलरेडी आप लोग को बहुत सारी बात। अभी इतना सारा खोले हुए, इसीलिए इसी जब चल रहा था तो काफ़ी आवाज़ था, वो मैं दिखाऊंगा आप लोगों को कितना आवाज़ था, क्या था। तो चलिए देखते हैं इसको। चालू करो तो मरनी का मोबाइल तो सही से पकड़ कर मुझे चला रिमोट लाइट पे चला है ना। इधर से निकालना है ना। दाव काका চলছে তো? হ্যাঁ চললো চলছে চলছে। বন্ধ করো। ये आवाज़ कर रहा है, इसका देखिए बैरिंग कितना नंबर है, लाके चेंज करना पड़ेगा। ये आवाज़ अंदर कब है?
ठीक है, मैं चालू कर रहा हूँ, आप लोग देखो। হ্যাঁ ঠিক আছে, আমি তুমি লাইন দাও, আমি দেখছি। এই লাইন দেওয়া আছে, লাইন দেওয়া আছে। এখানে মোবাইল চালাবো, ওইখানে তুমি এখানে আমি চালাচ্ছি। धीमा आवाज नहीं कर रहा यार। ये देखिए, ये भी एसी चल रहा है, हालांकि उससे छोटा है, ये काफ़ी बड़ा है, ये काफ़ी छोटा है इसके मुकाबले में। बट क्या है, देखिए अच्छा, इसको इस एसी का ये नॉइस ठीक है, नॉर्मल है, इसको साइलेंटली बोला जाए, साइलेंटली तो नहीं बोला जाएगा बट नॉर्मल बोला जाएगा। बट इसका साउंड मैं अभी आपको सुनाऊंगा, देखिएगा कितना अब नॉर्मल सा साउंड है। तो चलिए दिखाई देते हैं, आप लोग को लगे हाथ पावर ऑन ही है। ये देखिए, यही साउंड है, और बंद हो रहा है तो और भी ज़्यादा हो रहा है, और पूरा नीचे तक का जा रही है। हम लोग सेकंड फ्लोर में है, पूरा ग्राउंड फ्लोर तक का आवाज़ जा रहा है। चलिए देखते हैं। हाँ, ग्रीस देना है। देखिए अभी क्या करो, ग्रीस डालोगे या मोबिल? मैं तो मोबिल, पहले मोबिल मार के देखिए ना। फ्री हो जाएगा मोबिल। हाँ मार दिए ना। मार दे। हाँ मार दे, कोई दिक्कत नहीं ना। ना ना कोई दिक्कत नहीं, मारिए। चलाओ। उस साइड भी मार दिए। मारी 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 और मारी और मारी। ज़्यादा मारने में काका पहले ऑन करे। किलो का, हाँ किलो का। तो आवाज़ तो बहुत हद तक का कम हुआ है, मशीन चल रहा है। देखिए यहाँ से रूम के अंदर इसलिए इतना आवाज़ लग रहा है। अगर बाहर जाकर के गेट बंद करते हैं, अगर अपने गेट लॉक करते हैं तो देखिए पहले जो था इस एरिया में खड़ा रहना मुश्किल था, काफ़ी ज़्यादा आवाज़ होता था। अभी तो आवाज़ है नहीं। पहले ऐसा लगता था कि जनरेटर चल रहा है, अभी तो पूरा आवाज़ खाली है, पूरा आवाज़ पूरा एक शांत हो गया पूरा। तो यहाँ आवाज़ का प्रॉब्लम तो सॉल्व हो गया है। इरफान भाई बताएंगे ग्रीस में और मोबिल में क्या डिफरेंस आता है, बताइए सर। अगर हम लोग मोबिल लेते हैं तो क्या प्रॉब्लम होता है उसमें, बताइए। मोबिल लेने से ना फ्री हो जाता है, ठीक है।
ये हो जाने के बाद उसके बाद 10 बैठता है, 10 बैठने के बाद कटने का डर लगता है। ये बैरिंग कटने का डर रहता है। और अगर ग्रीस देंगे तो वो ग्रीस पकड़ा हुआ रहेगा, तो वो फ्री हो जाएगा, बट बैरिंग कटेगा नहीं। यही डिफरेंस है। अगर मोबिल देते हैं तो कुछ समय के लिए 5 महीना, 6 महीना, 7 महीना आपका मशीन कंटिन्यू चल रहा है, साल भर, नॉइज़ का प्रॉब्लम तो सॉल्व होगा, बट क्या उसमें बैरिंग कटने का चांसेस हाई रहेगा, क्योंकि ऑयल है ना, ऑयल सूखता है, चल रहा है, गर्म हो रहा है, हीट वहाँ पे जनरेट हो रहा है, तो ऑयल सूख जाएगा, उसका नॉइज़ का प्रॉब्लम सॉल्व होगा, बट आपका 80% चांस रहता है कि आपका बैरिंग डैमेज कर जाएगा। और वही चीज़ ग्रीस में नहीं रहता है। अगर अपने ग्रीस देते हैं तो ग्रीस एक ऐसा लुब्रिकेंट है, वो कभी सूखने वाला चीज़ नहीं है, तो हमेशा बैरिंग को पकड़ के रखेगा, वो आयरन के साइड में पकड़ के रखेगा, तो उससे क्या आपका बैरिंग कटने का डर नहीं रहेगा। तो अपने पास अभी था नहीं, नेक्स्ट हम लोग आएंगे ये वाला एसी सर्विस करने के लिए, इससे भी हल्का नॉइज़ है तो ग्रीस कर देंगे। तो अभी तो फिलहाल नॉइज़ बहुत हद तक का कम हो गया है, पहले जितना आ रहा था अनकॉन्शियस नॉइज़ था, बर्दाश्त करने का लायक करने था, अभी तो बहुत कम हुआ, मतलब 90% आवाज़ समझिए खत्म हो गया। तो चलिए वीडियो यहीं तक रखते हैं, हमारा प्रॉब्लम तो सॉल्व हो गया है। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में कुछ नए इन्फॉर्मेशन के साथ। अगर वीडियो यहीं तक का देखें, अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक में देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कीजिए, और यूट्यूब में देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में कुछ नए इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए अपना और अपने अम्मी अब्बू का ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़, टाटा।